आज जा रहा हूँ मैं दोस्तों मसूरी घूमने। आओ चलो मैं आपको दिखाता हूँ वहाँ के नज़ारे आज। ये आप देख सकते हैं सुबह सुबह का नज़ारा, बिल्कुल शांति कितनी। फिर क्या, फिर हमने गाड़ी उठाई, फिर चल दिया अपने कैंपटी फॉल के लिए। बल्ली भैया बल्ली है बड़ा सूख गया आज तो। बहुत यहाँ पे व्यू देख सकते हैं आप। फिर हमने वहाँ रुक कर थोड़ी फोटोज क्लिक करी, आप जैसे कि देख सकते हैं।